थे, थोड़े अच्छे थे, थोड़े अच्छे थे पर अच्छे थे, जब बच्चे थे थोड़े अच्छे थे, थोड़े अच्छे थे पर अच्छे थे, चल जिए भूल के सारे रूल, life is still beautiful, life is still beautiful. It is an honor to be surrounded by such a special and beautiful audience. Reach high, for stars lie hidden in your soul. Dream deep, for every dream leads to the goal. Today is a special and memorable occasion, one that we will remember in the years to come. The fragrance of flowers spread only in the direction of the wind, but the goodness of a person spreads in all directions. Amongst us, we have such an inspiring personality, Mr. Himanshu Agarwal, who had battled against all odds and reached the pinnacle of success. His selfless service to the nation building as an additional deputy commissioner is noteworthy. We are fortunate to have him with us this evening as a chief guest. We extend an affable welcome to you, dear sir. Nothing great will be achieved without great men. And men are only great if they are determined to do so. I want to extend a cordial welcome to our chairman, Mr. Mohinder Agarwal ji, who has been the fountain of our overall support. One tree can start a forest. One word can frame a goal. One candle can wipe out darkness. A true leader has a confidence to stand alone. The courage to make tough decisions and the compassion to listen to the needs of others is an art. Our director, Mr. Vineet Agarwal, does not set out to be just a leader, but becomes a special one by the equality of his actions and integrity of his intent. Welcome, sir. Leadership is the art of giving people a platform for spreading ideas that work. It's my turn to extend a gracious and inclusive welcome to our director, Mrs. Shweta Agarwal. It's your sense of commitment which creates an apt platform for us to grow. On this great evening with merging of minds, we welcome you, dear ma'am. Well-wisher is not a word, not merely a relationship. It is a silent promise which says, I was, I am, and I will be with you forever. I now welcome our principal, Mr. R. K. Vora, Mrs. Reena Kundra, Principal Cambridge Junior, and our guest of honor, Mrs. Rohini Arora. Your goodwill, appreciation, motivation, support, and positive vibration play a great role in the growth of this great institution. Welcome all. Nothing can dim the lights that shine from within. Like every other auspicious occasion, let's start this event by offering prayers to Ma Saraswati, the embodiment of knowledge, and conduct our customary lamp lighting ceremony. For this, I request our honorable chief guest, our chairman, our directors, our principal, and our dear guests to come forward. Let this light of education take over the darkness of ignorance, differences, and hatred, and guide us towards growth, progress, and success. Thank you.
family are here to celebrate our annual day bachpan. काश मैं लौट जाऊं बचपन की उन हंसी वादियों में ऐ जिंदगी, जब ना कोई ज़रूरत थी और ना ही कोई ज़रूरी था, जब दिल ये आवारा था खेलने की मस्ती थी, नदी का किनारा था कागज़ की कश्ती थी, ना कुछ खोने का डर था ना कुछ पाने की आशा थी, माना बचपन में इरादे कुछ कच्चे थे पर देखे जो सपने वही तो सच्चे थे, काश मैं लौट जाऊं बचपन की उन हंसी वादियों में ऐ जिंदगी. Childhood is one of the happiest period in a person's life. The reason for it is very simple. Nothing to worry, nothing to care. No duties, no problems. Our students today will make you plunge into your childhood memories and recollect happy days through their striving performances. So ladies and gentlemen, get ready for all the delight. ओ बेटा, कितने दिनों से वी वर मिसिंग यू. माँ, आपको तो पता ही है, लाइफ इज टू बिजी, टाइम ही नहीं मिलता. कोई बात नहीं, अब आए हो तो स्टे फॉर सम डेज विद अस. हम तुम्हारे और तुम्हारे बच्चों के साथ खूब खेलेंगे और बहुत सारी बातें करेंगे. ओ सॉरी, मेरा फोन आ गया. एक्सक्यूज मी दादी. हेलो हेलो हेलो. हाँ भाई, कैसा है? मैंने सुना तू कनाडा जा रहा है. यार, अब हम मिल नहीं पाएंगे. और बता, आज का होमवर्क किया? ओ, मेरे फेवरेट शो का टाइम हो गया है. सॉरी दादू, सॉरी दादी, मेरा वो फेवरेट है, मैं मिस नहीं कर सकती. एक्सक्यूज मी, आज मुझे वीडियो गेम खेलनी है. आज मुझे किसी भी हालत में 2 लेवल कंप्लीट करने हैं. सॉरी दादी, सॉरी दादू. क्या आज के सब बच्चे ऐसे ही हैं? एक ये जमाना है और एक हमारा जमाना था. बचपन, बचपन, वो मेरा बचपन. हाउ कैन आई फॉरगेट दोज मेमोरेबल डेज. खाने की चिंता तो होती ही नहीं थी. खुशी थी तो सिर्फ गिफ्ट मिलने की, गम था तो सिर्फ गिफ्ट ना मिलने का. वो भूख से पहले खाने का मिल जाना, वो नींद से पहले बिस्तर का बिछ जाना, वो 2 मिनट का सोना स्कूल जाने से पहले, वो टिफिन का दोस्तों के साथ बांट कर खाना, वो स्कूल में रुमाल का गुम हो जाना, वो ऑटो रिक्शा में सीट के लिए लड़ना, वो ऑटो वाले भैया को बाय बाय कहना. कैसे भूल सकता हूं मैं वो स्कूल के लिए सुबह जल्दी उठना और फास्ट फास्ट तैयार होना. कैसे भूल सकता हूं मैं. ओ बेटा, कितने दिनों से विगर मिसिंग. दड़ दड़ भागा भागा सा, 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 दड़ दड़ भागा भागा सा. वक्त ये सख्त है थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा. दड़ दड़ भाग भाग सा, दड़ दड़ भाग भाग सा, दड़ दड़ भाग भाग सा, दड़ दड़ भाग भाग सा. वक्त ये सख्त है थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा, थोड़ा थोड़ा मांगा मांगा सा. वक्त ये सख्त है थोड़ा थोड़ा. Baga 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 ba
सवेरे सवेरे यारों से मिलने पंठन के निकले से दुनिया के राज खुलते हैं कोई आगे चलता है हम पीछे चलते हैं दीवारों पे किस्मत अपनी लिखी जाती है इससे हमको जीने की वजह मिलती जाती है रुके से ना रुके हम मर्जी से चले हम बादल सा गरजे हम सावन सा बरसे हम सूरत सा चमके हम स्कूल चले हम स्कूल चले हम बादल सा गरजे हम सावन सा बरसे हम स्कूल चले हम स्कूल चले हम स्कूल चले हम I still cherish those memorable days when my father taught me to ride bicycle. ऐसे वैसे जैसे तैसे ऐसे वैसे जैसे तैसे ऐसे वैसे जैसे तैसे हमको आगे बढ़ना है साइकिल से छलांग लगा के हमको चांद पकड़ना है वन टू थ्री चोर करनी चोरी सीना जोरी उस पे यार अकड़ना है साइकिल से छलांग लगा के हमको चांद पकड़ना है साइकिल से छलांग लगा के हमको चांद पकड़ना है लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा घोड़े की धुन पे जो मारा हथौड़ा लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा घोड़े की धुन पे जो मारा हथौड़ा दौड़ा दौड़ा
हाउ कैन किड्स अंडरस्टैंड ऑल दिस? उनके लिए धूप क्या, छांव क्या? उनकी हर गलती तो सिर्फ गलती से मिस्टेक ही है। आंटी, इज राजू एट होम? बंटी बेटा, राजू इज स्लीपिंग, वो बाद में खेलने आएगा। हाय बंटी, हाउ आर यू? झटका जरा सा महसूस हुआ, एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक। यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक। बेटा मसल फुलाना, थोड़ी बॉडी बनाना, तेरे चिकने डालो तेज कबल की फसल उगाना। अरे रे रे ओबे, परसों तलक तू साइकिल पे घुमा है, हाईवे पे मोटर साइकिल भगाते पे। यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक। बेटा बंटी, तेरी मम्मी आ गई। 1 2 3 सॉरी सॉरी सॉरी, पकड़े दोनों कान क्या? सॉरी सॉरी सॉरी, बच्चे की लोगे जान क्या? सॉरी सॉरी सॉरी, बच्चे की लोगे जान क्या? बचपन में कहाँ पता होता है स्कूल असेंबली में की गई अनाउंसमेंट में हैप्पी होना है या सैड। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम डीपली सैडेंड एट द ट्रेजिक लॉस ऑफ लाइफ एंड सफरिंग दैट आर कंट्री इज फेसिंग एज अ रिजल्ट ऑफ ऑनगोइंग मॉनसून फ्लड्स। इसी के चलते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने 3 दिन की छुट्टी अनाउंस की है। I offer my heartfelt condolences to the families and friends of those who have been killed and my deep sympathy to all whose lives have been affected.
आज मिले हो गए सजना, लगे गम बीत ते हरा मेरे चितनू, कंबनी छिड़ गई तैनू देखिया जदों जरा, सानू सारा ही जग वेखदा हाँ मेरे होनिया, सानू सारा ही जग वेखदा तेरा किता हाथ फड़ा एग्जाम डेज। टीचर हमेशा डांटते थे कि एग्जाम्स आने वाले हैं, सीरियसली पढ़ाई पर ध्यान दो, पर हम कहां सुनते थे, हमारे लिए तो बस सब ऑल इज वेल था। Out of control, hot dog करके गोल, yeah. Hot dog को करके गोल, सीटी बजा के बोल, yeah. Life हो out of control, hot dog करके गोल, hot dog करके गोल, सीटी बजा के बोल, yeah. मुर
मुर्गी का जाने अंडे का क्या होगा, अरे लाइफ मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा, कोई ना जाने अपना फ्यूचर क्या होगा। होठ घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया आले आदमी ने बहुत भक्ति की, उसकी भक्ति से खुश होकर भगवान प्रकट हो गए और बोले, बोल बच्चा क्या चाहिए। तो आदमी बोला, भगवान मुझे जमीन से लेकर आसमान तक एक सड़क बना दो ताकि मैं रोज स्वर्ग जा सकूं। तो भगवान बोले, नहीं बच्चा ये नहीं हो सकता, कुछ और मांगो। तो फिर आदमी बोला, तो भगवान ऐसा करो मेरी पत्नी को ऐसा बना दो वो शॉपिंग के लिए ना कहे, मुझसे झगड़े नहीं और मेरे आगे कभी ना बोले। तब भगवान बोले, बेटा सड़क कैसी चाहिए। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो सारा क्वेश्चन क्या था पता नहीं। दिल जो तेरा बात बात पे घबराए, दिल पे रख के हाथ उसे तू फुसला ले, दिल इडियट है प्यार से उसको समझा ले। होठ घुमाओ सीढ़ी बजा के बोल भैया शादीशुदा आदमी भगवान से पूछता है, हे प्रभु तूने बचपन दिया उसे छीन लिया, ऐश आराम दिया उसे भी छीन लिया, पैसा दिया वो भी बर्बाद हो गया, और अब ये पत्नी दी उसे देकर भूल गया क्या। होंठ घुमा सीढ़ी बजा के बोल भैया Out of control तो hot dog को करके go सीटी बजा के बोल मुर्गी का जाने अंडे का क्या होगा, हर लाइफ मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा, कोई ना जाने अपना फ्यूचर क्या होगा। होट घुमा सीढ़ी बजा के बोल कितना बुरा लगता था, स्कूल में टीचर की डांट और घर पर आओ तो मम्मी पापा की डांट। बट पेरेंट्स नो एवरीथिंग अबाउट देयर चिल्ड्रन, उनकी डांट में भी प्यार छुपा होता था। हमेशा एक ही लाइन बोलते थे, तुम ऐसे क्यों हो वैसे क्यों हो, यू आर सच अ केयरलेस चाइल्ड। पर मुझे अभी तक पता नहीं चला कि मैं ऐसा क्यों हूं। मैं ऐसा क्यों हूँ
But when parents love us, we forget everything, especially when it comes to mom. और उनके लिए दिल से कहने को मन करता है। आपने मुझे ये लाइफ दी, मैं आपके बिना कुछ भी नहीं हूँ. थैंक यू सो मच. आई लव.
I really love your mama. अगर आज की बात करें तो पेरेंट्स बारिश में बच्चों को नहाने नहीं देते, कहते हैं कोल्ड हो जाएगा, फीवर हो जाएगा, पता नहीं क्या क्या। पर उस समय बस बादल दिखते ही हम खुशी से झूम उठते थे और पेरेंट्स भी बहुत अप्रिशिएट करते थे और कहते थे बारिश में नहाने से बहुत सी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। और हम बारिश में चलाने के लिए कागज़ की बोट्स बनाया करते थे और बारिश का पानी एक दूसरे के ऊपर फेंका करते थे। लड़की है जब वो हंसती है, कोई लड़की है जब वो हंसती है, बारिश होती है छनक छनक छुम छुम। मौसम बेईमान कहाँ चले हम तुम। Chum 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 ch
दिवाली इज वन ऑफ द फेवरेट फेस्टिवल ऑफ किड्स, क्योंकि दिवाली वाले महीने में खूब सारी छुट्टियां होती थी। मम्मी पापा बार बार दिवाली की पूजा में बैठने के लिए बुलाते थे, पर हमें कहाँ फुर्सत होती थी। हमें तो बस पटाखे फोड़ने की जल्दी होती थी। भले ही हम पूजा में बैठे होते थे, पर ध्यान हमेशा बाहर गली में खेल रहे दोस्तों में ही होता था। दीदी, ये पूजा कब खत्म होगी? भाई, बस 10 मिनट की ही तो पूजा है। 10 मिनट? इतनी लंबी पूजा क्यों होती है? ये पूजा 1 मिनट में क्यों नहीं हो सकती? My all friends are burning crackers outside. उन्होंने पूजा थोड़ी की है। अरे बुद्धू, तुम्हें पता है दिवाली क्यों मनाई जाती है? क्यों? उस दिन श्री राम जी और सीता माता जी 14 साल का वनवास काटकर अयोध्या वापस आए थे, और उनके आने की खुशी में अयोध्या वासियों ने दिए जलाए थे, खूब पटाखे फोड़े थे और मिठाई भी बांटी थी। तारा रंगीला तारा रंग बेर जुए